हेलो एवरीवन, दिस इज़ मुंबई कर मयूर और आज मैं आया हूँ कुसुम रोल्स में। और आज हम यहाँ पे ट्राई करने वाले हैं एग चिकन रोल। काफ़ी डिफरेंट काइंड ऑफ रोल्स यहाँ पे अवेलेबल है, तो आप यहाँ पे आके ट्राई कर सकते हैं। आज तो मैं वो मीरा रोड पे, तो आज मैं ट्राई करने वाला हूँ चिकन एग रोल। तो ये छोटा सा व्लॉग आपके लिए कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।